السلامه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي نورا قلوب العارفين بنور معرفته وأثبت فؤاد أنبيائه وأوليائه بقصص الأنبياء والمرسلين وأكمل إيمان المسلمين والمؤمنين بولاية علي أمير المؤمنين عليه السلام اللهم صل على محمد وعلى محمد والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أفضل الموجودات العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أعني أبا القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى روحه ونفسه وسهره ووسيه سيد الأتقياء والأصفياء مولى الموالي إمام المتقين علي بن أبي طالب وعلى أوصيائه لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفدا واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام صدق الله العلي العظيم صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد سيد شان اکبر جعفری کے تمام مرحومین کے لیے سورہ فاتحہ کی درخواست ہے بسم اللہ الرحمن صلاۃ علی محمد وعلی محمد اللهم صل علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہ سوالات ہیں کچھ میں مختصر سے جواب دوں گا موضوع سے متعلق بس میں کوشش کروں گا جلدی جلدی گزر جاؤں ایک ہم نمازیں ملا کے کیوں پڑھتے ہیں ہمارے علماء نے اس پہ بہت سی کتابیں لکھی ہیں آیت اللہ سید شرف الدین موسوی عاملی ان کی مکتب اہل بیت کے عنوان سے کتاب ہے المراجعات کا ترجمہ اور بہت سے علماء نے مسائل فقہیہ وہاں تفصیل سے جواب دیا مختصر یہ ہے کہ صحیح مسلم میں ایک باب ہے جس باب کا نام ہے صلى رسول اللہ جمعا دون العذر رسول خدا نے نمازوں کو بغیر عذر کے بھی ملا کے پڑھا ہے عذر سے تو ہمارے بھائی بھی مانتے ہیں سارے اہل سنت سب بھائی مانتے ہیں کہ عذر ہو تو ملا کے پڑھا جا سکتا ہے نمازوں کو سفر ہو سردی زیادہ ہو بیمار ہو اور بہت سے لیکن صحیح مسلم میں خود ایک پورا باب ہے جس میں احادیث نقل کی گئی ہیں کہ پیغمبر نے بغیر عذر کے بھی نمازیں ملا کے پڑھی ہیں پہلے تو بغیر عذر کے بھی یعنی جواز موجود ہے اور پیغمبر سے پوچھا گیا تو آپ نے کہا کہ میں نہیں چاہتا کہ میری امت نمازوں کو چھوڑے ملا کے پڑھ لو نمازوں کو چھوڑو مت دوسرا روزے عاشور کا روزہ و تبرکت بہی بنو امیہ وابن آخلۃ الاقباد اللعین ابن اللعین زیارت عاشورہ میں جملے ہیں روزے عاشور کے روزے سے متعلق جو احادیث گھڑی گئی ہیں وہ بنو امیہ کے زمانے میں گھڑی گئی ہیں اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ روزے عاشور مبارک دن ہے تبرکت بہی بنو امیہ چھٹے امام کے الفاظ ہیں انہوں نے اس کو بابرکت قرار دیا اور یہ کہا کہ سارے انبیاء کے جو اچھے معجزات تھے اس دن ہوئے جناب نوح کی کشتی کنارے لگی تو عاشورے کا دن تھا
जनाब यूनुस मछली के पेट से बाहर आए। तो ये सब कुछ उन्होंने घड़ा सिर्फ और सिर्फ ये साबित करने के लिए ये बाबरकत दिन है, इस दिन रोजा रखना चाहिए। पैगंबर भी माज़ल्ला खुशी मनाते थे, बल्कि मुस्तनद तरीन रिवायात में ये मौजूद है कि पैगंबर ने अपनी जौजा जनाब उम्मे सलमा से कहा कि उम्मे सलमा ये मट्टी रख लो और जिस दिन ये सुर्ख हो जाए, इसमें खून उबलने लगे, समझ लो आशूरे का दिन है और वो शहादत हुसैन का दिन होगा। ये मुस्तनद रिवायत है, जामे तिर्मिज़ी के अंदर मौजूद है। तो इसलिए बनू उमैया ने ये बाद में अहादीस घड़ी है कि ये बाबरकत दिन है, इसलिए हम उस दिन रोजा, हमारे उलमा ने मना किया है और हमारे आइम्मा ने रोजा रखने से मना किया, उस दिन रोजा नहीं रखना चाहिए। ये बाद में बनू उमैया ने रोजे आशूर की खुशी के अंदर रोजा, उसके मुतालिक ये सब कुछ घड़ा है। और बहरहाल कुछ सवाल थे, अब वक्त नहीं कि मैं तफसील में जाऊं। अज़ीज़ाने किरामी, ये जितने भी सवाल थे नौजवानों का, बच्चों का, बच्चियों का, उलमा से यहां पर राबता रखना बहुत जरूरी है। उलमा से जितना दूर होते चले जाएंगे उतने ही शुबहात बढ़ते चले जाएंगे। उलमा से अपने बच्चों को जरूर राबते में रखें ताकि वो दीन को सीखते रहें और पूरे दीन पे अमल करते रहें। तो बहरहाल सवालात, इन सब के जवाबात हमारे उलमा ने बड़े तफसील से दिए हैं, चाहे जितने भी शुबहात हों इन सब के जवाबात मौजूद हैं। तवज्जो समझ में कि मेरे साथ। तो अब अज़ीज़ाने किराम, दीन इस्लाम है हमारा मौजू, के खत्मी मर्तबत का वजूद मुकद्दस हमारे लिए सबके लिए मुश्तरक है। उनको समझना, उनकी सीरत को अपनाना, उनकी सीरत पे अमल करना लाजिम है। हम ये कहते हैं, हमारा ये नजरिया है। किन का नजरिया है? अहले बैत के मानने वालों का नजरिया है। अहले बैत के मानने वालों का ये नजरिया है कि पैगंबर इस्लाम की सीरत को किसी और से कोई तकाबुल नहीं किया जा सकता, किसी गैर मासूम को कोई हक नहीं है कि पैगंबर के हलाल को हराम बना दे या उनके हराम को हलाल बना दे। तवज्जो है, जरा गौर से सुनिएगा। हमें अपने तमाम भाइयों को हम दावे पर फिक्र देते हैं कि हम सहाबा का एहतराम करते हैं, सहाबा गैर मासूम है, हम अहले बैत को मासूम मानते हैं, अपने 12 इमामों को मासूम मानते हैं। हमारा यह नजरिया है कि हमारे 12 मासूम इमाम भी कभी भी रसूल खुदा को हलाल नहीं बना सकते, उनके हराम को हलाल नहीं बना सकते और उनके हलाल को कभी हराम नहीं और ना हराम को हलाल, कभी भी वो रद्दो बदल नहीं करते। वो ये बताते हैं कि पैगंबर के नजदीक क्या हराम था, पैगंबर के नजदीक क्या हलाल था, वो कभी भी उसे तब्दील नहीं करते। वो वही बताते हैं जो पैगंबर ने बताया। हमारे कभी किसी मासूम इमाम ने यह नहीं कहा कि पैगंबर ये कहते थे लेकिन मैं ये कहता हूं। अगर इस बात को गौर से सुन लें, हमारे मासूम इमामों ने कभी यह नहीं कहा कि पैगंबर ये कहते थे लेकिन मैं ये कहता हूं। पैगंबर ये कहते थे, हम वही समझा रहे हैं जो पैगंबर फरमाते थे, और कभी भी उसमें रद्दो बदल नहीं किया। तो इसलिए हमारा नजरिया यह है, किसी को इख्तियार नहीं है कि रसूल खुदा की शरीयत को तब्दील कर दे, किसी को इख्तियार नहीं है। अल्योमा अकमलतु लकुम दीनकुम, सनद जो मिली है पैगंबर को मिली है और पैगंबर ने जो बताया वैसा ही करना चाहिए। अब तक बात वादे हो रही है जिदाने के नाम। मैं बाजू का तेज चलता हूं लेकिन बाजू का वक्त को देखते हुए तेज से चलता जाता हूं। अजिदाने के नामी, जितनी भी शरीयत है ये शरीयत मोहम्मदी है, और जब हम कहते हैं कि फिक्र जाफरी है तो फिक्र जाफरी ही फिक्र मोहम्मदी है, वही फिक्र अलवी भी है, वही फिक्र फातिमी है, वही फिक्र हसनी है, वही फिक्र हुसैनी है, वही फिक्र महदवी है। सिर्फ मौका इमाम सादिक अलैहिस्सलाम को मिला है, क्योंकि बनू उमैया बनू अब्बास में जंग चल रही थी, इमाम को मौका मिला, आपने बताया कि रसूल खुदा का फिक्र क्या था, आपने बदला नहीं है बल्कि फिक्र मोहम्मदी को आपने समझाया। और आपके जितने भी बड़े बड़े आइम्मा हैं, जितने बड़े बड़े इमाम हैं फिक्र के, वो सब के सब इमाम के या मुस्तकीमन शागिर्द हैं या गैर मुस्तकीमन शागिर्द हैं, यानी या शागिर्द हैं या फिर शागिर्दों के शागिर्द हैं। चार इमाम हैं, दो मुस्तकीमन शागिर्द हैं, इमाम अबू हनीफा इमाम मालिक दोनों शागिर्द हैं इमाम सादिक अलैहिस्सलाम के। इमाम अबू हनीफा 2 साल पढ़े इमाम सादिक के पास, इमाम मालिक 7 साल पढ़े, और इमाम शाफई शागिर्द हैं इन दोनों के, इमाम मालिक के और इमाम अबू हनीफा के, और इमाम अहमद बिन हम्बल शागिर्द हैं इमाम शाफई के। तो ये सब के सब जितने भी बुजुर्ग हैं सब के सब इमाम सादिक के शागिर्द हैं या शागिर्दों के शागिर्द हैं। बात वाजे हो रही है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद।
वाजिल फर्ज। तो अब तक तो तवज्जो है मुझ में कि मेरे साथ, तो हम शरीयत मोहम्मदी के मानने वाले हैं और उसी फिक्र को, उस शरीयत को, उसकी पासबानी करने वाले अहले बैत हैं। हमारा नजरिया यह है कि कभी भी किसी को हक नहीं है कि वो उस शरीयत को बदल दे, तब्दील कर दे। और सैयद शहदा का इख्तलाफ यही था, जब यजीद शरीयत को बदल रहा था तो आपने कहा कि नहीं, कोई समझौता नहीं होगा शरीयत के बदलने पे, हम जान कुर्बान कर देंगे लेकिन शरीयत मोहम्मदी में तब्दीली नहीं आने देंगे। और जनाबे इमाम सज्जाद ने भी मुखातब होकर यही कहा था दरबार यजीद के अंदर, यजीद से जब वो दरबार के अंदर इमाम खुतबा दे रहे थे ना, तो उसने कहा कि अजान शुरू कर दो। जैसी अजान शुरू हुई तो इमाम खामोश हो गए, क्यों? अजान के एहतराम में, सबके जहनों में है। जैसी उसने कहा अल्लाह अकबर, इमाम ने कहा जल्ला जलालहू, उसने कहा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, इमाम ने कहा वहदहु ला शरीका ला। जैसी उसने कहा ना अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, तो इमाम ने कहा जरा मौज़िन रुक जा। इमाम ने मौज़िन को रोका और फौरन यजीद जो सामने तख्त पे बहुत बुलंदी पे, अभी जाएंगे ना दरबार यजीद में तो एक चबूतरा बना हुआ बहुत बुलंदी पे, वो ऊपर बैठा हुआ था। इमाम ने मुखातब होकर कहा, कहा यजीद जरा ये बता, ये जो अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह कहा, ये तेरे जद का नाम है या मेरे जद का नाम? ये किसके जद का नाम है? अगर तू कहे कि तेरे जद का नाम है तो तू झूठा है, और अगर हमारे जद का नाम है तो बता हमें कैदी क्यों बनाया। अल्लाह ने गिरामी, पूरा जो ये मसला है वो शरीयत का। मैं आज एक इमाम रज़ा अलैहि सलाम के मनाजरे को पेश करना चाह रहा हूं। वाजिल फर्ज। मैं इमाम के मनाजरे को तफसील से पेश करना चाहता हूं जो शरीयत से मुताल्लिक है और खत्मी मर्तबत की नबुव्वत पे दलील है। इमाम ने दलील पेश की है खत्मी नबुव्वत के, खत्मी मर्तबत की नबुव्वत के ऊपर तौरात से और इंजील से दलीलें पेश किए हैं। तौरात और इंजील से दलीलें पेश किए हैं। मैं आज वो दलीलें आपके सामने पेश करना चाहता हूं जो आठवें इमाम अलैहिस्सलाम ने पेश की हैं। तो अज़ीज़ान गिरामी, मैं उस मनाजरे को पेश करूंगा लेकिन तमहीदन सुन लीजिए। हम कभी भी किसी से कोई समझौता नहीं कर सकते शरीयत मुहम्मदी पर, और हमारा अकीदा यह है कि हमारे आइम्मा अलैहिस्सलाम मासूम हैं। वो मासूम है जब हम उनसे हर चीज को लेते हैं कि पैगंबर सलाम ने किस काम को कैसे अंजाम दिया है। अहलुल बैत अदरा बिमाफिल बैत, उन्होंने बताया कि पैगंबर सलाम ने हाथ खोल के नमाज पढ़ी है। और इमाम मालिक फरमाते हैं कि इमाम अबू हनीफा क्योंकि कूफे के रहने वाले हैं और कूफे वालों ने रसूल खुदा को देखा नहीं है, सिर्फ सुना है, इसलिए उन्होंने कह दिया हाथ बांध के नमाज पढ़ लो। लेकिन क्योंकि मदीने वाले सब हाथ खोल के नमाज पढ़ते हैं, इसलिए हाथ खोल के नमाज पढ़ना चाहिए। ये इमाम मालिक का, जिनकी अलमुअत्ता किताब है हदीस की, उन्होंने हुक्म दिया कि नमाज हाथ खोल के होनी चाहिए। हमें किसी भी इमाम से कोई मसला नहीं, जो हाथ बांध के नमाज पढ़ना चाहे हाथ बांध के नमाज पढ़े, जो खोल के पढ़ना चाहे पढ़ ले। हमारा सबसे बड़ा मसला यह है कि हम अहले बैत से पूछते हैं, क्योंकि हमें अहले बैत ने बताया है कि पैगंबर हाथ खोल के पढ़ते थे, इसलिए हम हाथ बांध के नमाज नहीं पढ़ते। लेकिन हम कभी भी किसी पे तनकीद नहीं करते जिसके जिस इमाम ने बता दिया हो, क्योंकि हमें अहले बैत ने यह बताया पैगंबर हाथ खोल के पढ़ते थे, इसलिए हम हाथ खोल के नमाज पढ़ते हैं। अज़ीज़ान किराम, बात वाज़े हो रही है। जहां तक रोजे का ताल्लुक है तो अहले बैत ने बताया कि पैगंबर सुर्खी के गायब होने का इंतजार करते थे, जब हुमरा मशरकिया मशरक की सुर्खी सर को पार कर लेती थी उस वक्त पैगंबर इफ्तार करते थे, इसीलिए हम लोग उस वक्त तक का इंतजार करते हैं। अज़ीज़ाने गिरामी, शरीयत के ऊपर हमारा किसी से कोई इख्तलाफ है ही नहीं, हम लड़ते ही नहीं है। हम कहते हैं जिस तरह से चाहो वैसे अमल करो। हम मजबूर हैं, हम 12 के मानने वाले हैं, जब हम उनकी इस्मत के कायल हैं तो उन्होंने जैसा बताया है हम उन्हें मासूम मानते हैं, हम उनके खिलाफ कुछ नहीं कर सकते। अब तक बात वाज़े हो रही है। अब यहां पे मैं सिर्फ नौजवानों के लिए एक वाक्य को पेश कर रहा हूं ताकि बात को मैं आगे बढ़ा दूंगा। मेरा मौजू सबके जहन में रहे कि ये दीन दीन मोहम्मदी है, दीन खुद मुस्तफा है। दीन फलामुसलिमून, मैंने पहले दिन से कहा कि दीन मुस्तफा, दीन बरगुजीदा है, दीन बुलंद है, पाको पाकीजा है। दीन के अंदर कभी भी कोई गुंजाइश नहीं है किसी भी तरह की, कोई गलती की, किसी भी और बुराई की गुंजाइश नहीं है। अज़ीज़ाने गिरामी, बे इंतहा कैफियतें हैं, लेकिन दीन ने यह बताया। मैं इंशाल्लाह कल इसको पेश करूंगा। अब मैं कई मरतबा बातें शुरू करता हूं लेकिन क्योंकि वक्त मेरे साथ बहुत तेजी से गुजर रहा होता है, आए जरा मैं पेश करना चाहता हूं इमाम अली इब्ने मूसा अर्रज़ा अलैहिस्सलाम।
وعجل فرج. توجہ سمجھ میں کہ میرے ساتھ سب لوگ غور سے سن رہے ہیں نا انشاءاللہ. تو عزیزان گرامی مجھے ہمیشہ مجھے دیکھیں ایک سنانے کی عادت نہیں ہے, مجھے سمجھانے کی عادت ہے, پڑھانے کی عادت ہے, اور میں جب مجمع کو دیکھ رہا ہوتا ہوں لوگ محبت سے دیکھ رہے ہیں تو مجھے یقین ہوتا ہے کہ سب محبت سے سن رہے ہیں. اور انشاءاللہ تعالی جو بھی انشاءاللہ یہاں پہ آئے گا مجلس کے اندر کم از کم ثواب لے کے تو جاتا ہی ہے, کچھ نہ کچھ ممبر سے لے کے بھی جایا ہے. تو ہم جو کوشش کریں, محنت کریں, تحقیق کریں, اس کو پیش کریں اور آپ اسے استفادہ کریں. عزیزان گرامی مامون الرشید ہارون کا بیٹا, ہارون نے ساتویں امام کو زہر دیا تھا اور مامون نے آٹھویں امام کو زہر دیا. یہ دونوں بے انتہا ملعون ہیں, کیونکہ جو بھی اہل بیت کا دشمن ہے وہ ہمارا دشمن ہے. کیوں دشمن ہے؟ اس لیے نہیں کہ کوئی چلے آپ کہیں گے آپ تو سید ہیں, آپ کے تو باپ دادا کا دشمن ہے, نہیں, اس لیے نہیں کیونکہ پیغمبر فرما گئے کہ اگر کوئی علی سے محبت کرتا ہو تو اس نے تمہارے کسی رشتہ دار کا قتل کیا ہو, اسے اپنا دوست رکھنا کیونکہ علی کا چاہنے والا, اور اگر کسی نے تمہیں ناک پہ تلوار بھی ماری ہو لیکن علی کا بغض رکھنے والا ہو, چاہے عزیز اور رشتہ دار ہو, اسے کبھی محبت نہ رکھنا کیونکہ علی کا بغض رکھتا. ہم رشتہ داریوں کو نہیں پالتے, ہم علی ابن ابی طالب کی ولایت کو دیکھتے ہیں. جہاں جہاں پائی جاتی ہے وہاں پہ ہم محبت کا اظہار کرتے ہیں. تو اب مامون نے پوری ایک کوشش کی کہ کسی طریقے سے جب وہ حکومت میں آئے, جیسے آج حکمرانوں کا طرز عمل ہے, کوشش یہ کرتے رہتے ہیں کسی بھی طریقے سے سیاستدان حکومت میں آ جائے, اور جب حکومت میں آ جاتے ہیں تو کہتے ہیں کہ اب اس کو دوام کیسے دیا جائے. مامون جب حکومت میں آ گیا تو اس نے سوال کیا اپنے وزیر سے فضل ابن ربی سے کہ میں اس حکومت کو دوام کیسے دے سکتا ہوں, کس کس سے خطرہ ہے میری حکومت کو؟ کہا تین لوگوں سے خطرہ ہے. کہا کون کون؟ کہا ایک تو تیرا بھائی امین. کہا وہ تو میں جانتا ہوں, وہ بہت بے وقوف ہے, اسے میں راستے سے ہٹا دوں گا, اسے قتل کر دوں گا. اور اس نے اپنے بھائی کا قتل کر دیا. عزیزان گرامی حکومتوں کی خاطر بھائی بھائی کو نہیں دیکھتا, اس لیے ہمیں حکومت سے تو کوئی لینا دینا نہیں, کہ یہ حکومتیں آنے جانے والی چیز ہیں, یہ ہمیں کبھی بھی اپنی طرف نہیں کھینچ سکتی, کوئی کشش نہیں رکھتی, کوئی جاذبیت نہیں رکھتی ہمارے لیے. آئیں ذرا. کہ دوسرا کون؟ کہ تیرے بھائی کا وزیر. کہ وہ بھی بنی عباس سے ہے اور وہ بھی بے انتہا قابل ذہین ہے. کہ اس کو میں راستے سے ہٹا دوں گا. کہا تو نے تین کہا, یہ دونوں تو میرے ذہن میں تھے. کہا تیسرے ہیں علی ابن موسیٰ الرضا علیہ السلام. اب اس نے پوری تمہید باندھی, کہا کہ دیکھا جائے کون ہے یہ علی بن موسیٰ رضا. کہا یہ مدینے میں رہتے ہیں. کہا میں نے ان کا نام کیوں نہیں سن رکھا؟ کہا کیونکہ تیرے اجداد نے ان کو عوام کی آنکھوں سے دور رکھا ہے, جیسے آج بھی بہت سے لوگ اہل بیت کا تذکرہ نہیں کرتے. بھئی اگر آپ سمجھتے ہیں کہ تذکرہ کرنا چاہیے سب کا, تو سب سے زیادہ تذکرہ اہل بیت کا کرنا چاہیے. تو کہا کہ نہیں, تمہارے اجداد ان کو چھپا کے رکھتے ہیں, لوگوں کی آنکھوں سے اوجھل رکھتے ہیں. کہا کون ہے یہ؟ کہ یہ جو تخت تم نے سنبھال رکھا ہے نا, یہ تمہارا نہیں, ان کا حق بنتا ہے. تمہارے اجداد نے ان کے نام پہ بنو امیہ سے چھینا تھا, پھر ان کے اجداد کو زندانوں میں رکھا, اور تمہارے باپ نے ان کے بابا کو زندان میں رکھا بہت طولانی مدت. سب کے ذہنوں میں ہے. کہ یہ کہاں رہتے ہیں؟ کہا مدینے میں رہتے ہیں. کہا کیسے ہیں دیکھنے میں؟ کہا جو ایک مرتبہ دیکھ لیتا ہے وہ انہی کا ہو جاتا ہے. کہا اچھا, علم کیسا؟ کہا جب گفتگو کرتے ہیں تو جو آدمی ان کی گفتگو کو سنتا ہے وہ یقین سے کہہ کے اٹھتا ہے کہ اگر کوئی حجت خدا ہے تو وہ یہی ہیں. کہا اچھا, تو پھر ان کو مدینے میں نہیں رہنا چاہیے, ان کو مدینے سے خراسان لے آؤ. سننا چاہ رہے ہیں زیدان کرامی؟ کہا انہیں خراسان لے آؤ. کہا ٹھیک ہے. کہا لیکن ایک بات کا خیال رکھنا, سفر رات میں کرنا, دن میں سفر مت کرنا. کہا کیوں؟ دن میں سفر کیوں نہ کریں؟ کہا کیونکہ تم نے کہا ہے جو ان کو ایک مرتبہ دیکھ لیتا انہی کا ہو جاتا ہے, تو میں نہیں چاہتا کوئی انہیں دیکھے, کیونکہ جو دیکھے گا انہیں ماننے لگے گا. آپ دیکھیں کتنے بغض رکھنے والے اہل بیت کے تھے کہ اس حد تک عداوت رکھتے تھے کہ کوئی اہل بیت کو دیکھے بھی نہیں. اور اب ماریوں جو چھپا کے لے کے آنا, اب ایک مرتبہ چلے. سب کے ذہنوں میں ہے نا کہ امام نیشاپور میں رکے تھے,
सबके जहनों में वाकया होगा कि जहां इमाम निशापुर पे रुके और हदीस सिलसिलतुल ज़हब कही, जिसकी सनद के लिए इमाम अहमद बिन हम्बल ने अपनी मुसनद में लिखा कि इस सिलसिला सनद को अगर किसी दीवाने पे पढ़ दिया जाए तो उसे इफाका हो जाएगा। पूछा क्यों? क्या क्योंकि वाहिद हदीस है जिसके सिलसिला सनद में सब मासूम है। इमाम ने अपने अशदास से हदीस को बयान किया था। अब जब पहुंचे खुरासान, तो खुरासान पहुंचने के बाद इसने देखा इमाम को, फौरन अपने वजीर से कहा, हां वाकई तुमने सही कहा था, इंतहाए पुरनूर है, वजाहत है, जलालत है, इनके रोबो जलाल को देख के यकीन है कि जो इन्हें एक मरतबा देखेगा इन्हीं का हो जाएगा। अब इसने बुलाया, कहा कि फरजंदे रसूल आप मेरे वलीहत बन जाए। इमाम ने कहा कैसे तेरा वलीहत बन जाओ जबकि मैं तो तौहीद की शरायत में हूं। नहीं समझा पाया। इमाम ने हदीस में कहा था ना कि कलमा तो ला इलाहा इल्लल्लाह हिस्नी फमन दखला हिस्नी अमिना मिन अज़ाबी, कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मेरा किला है। अल्लाह फरमाता है कि कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मेरा किला, जो मेरे किले में दाखिल हो जाए मेरे अजाब से बच गया। तो कहा कि सब लोग कहने लगे सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह कहें। इमाम ने कहा नहीं, बिशरायतहा बिशुरूतहा, अल्फाज है इमाम ने कहा उसकी कुछ शरायत है। तो कहा उन शरायत में से एक शर्त मैं अली इब्ने मूसा रजा हूं। इमाम ने कहा मैं तौहीद की शरायत में हूं, तेरा वली अहद होना तो माना ही नहीं रखता। अब बात वाजे हो रही है भाई, तवज्जो रखिएगा दीदाने के राह में। कुछ लोग पहुंच रहे हैं, मुझे सारे मजमे को साथ लेके चलना। तो अब एक मरतबा इमाम ने कहा नहीं मैं तेरा वली अहद नहीं बनना चाहता। कहा नहीं आपको वली अहद बनना पड़ेगा। इमाम ने कहा अगर जबरदस्ती है तो फिर पूछ क्यों रहा? अगर जबरदस्ती है तूने ऐलान करना ही है मैं मानू ना मानू तो फिर पूछ क्यों रहा? जो मर्जी ऐलान कर दे, वली है क्या? जो चेहरा दी चाहे ऐलान कर दे। कहा नहीं आपका नाम इस्तेमाल करूंगा। इमाम ने कहा सुन मैं जानता हूं मैं तुझसे पहले शहीद कर दिया जाऊंगा। कहा कौन शहीद करेगा? मौलाना ने कहा सुनना चाहता है तू मेरा कातिल है। जब मैं जानता हूं तो फिर मैं वली अहदी कबूल क्यों करूं? समझे है? कहा नहीं आपको कबूल करनी होगी वली अहदी। इमाम ने कहा फिर जो चाहे लिख दे, अगर मुझसे पूछता है तो मैं राजी नहीं हूं, अगर तूने मुझे एक लकब लिखना ही है तो जो चाहे लिख दे, लेकिन सोन मैं कोई फैसला नहीं करूंगा। इसने कहा मुझे शर्त कबूल है। अब उस वक्त इसके जहन में नहीं आया अगर आप सब मुझे कहें कि आप हमारे काजी बन जाए, हमारे जज बन जाए, मैं कहूं ठीक है मैं जज बनता हूं लेकिन फैसला कोई नहीं करूंगा। तो फिर ये जज कैसा कबूल किया आपने? जब जज है इसका मतलब है फैसला करें, और अगर फैसला नहीं करना तो जज नहीं है। इमाम ने कहा कोई फैसला नहीं करूंगा। कल एक आदमी जब दो को साल ढाई साल गुजर गए और एक आदमी इसके दरबार में आया, कहा कि इस आदमी ने चोरी की है। इसने फौरन इमाम से कहा कि इसने चोरी की आप फैसला कीजिए। मौलाना ने कहा मैंने तो पहले कह दिया था फैसला मैं नहीं करूंगा। इसने मुखातब होकर चोर से कहा कि तुमने चोरी की है? कहा हां मैंने चोरी की है। कहा अच्छा जानते हो चोर की सजा क्या? कहा हां जानता हूं। कहा क्या सजा? कहा हाथ काटा जाता है। कहा फिर तुम तैयार हो? कहा नहीं मेरा हाथ काटेगा कौन? तू? कहा तेरी इतनी जरूरत तू नहीं जानता मैं खलीफा वक्त हूं। कहा हाथ कौन काटेगा? तू हाथ काटेगा? कहा तू नहीं जानता तेरे बाप ने तेरी मां को कनीज के तौर पे खरीदा था बैतुल माल के पैसों से, तू तो पूरी उम्मत की मिल्कियत है, तू तो हमारा गुलाम है, तू कैसे फैसला कर सकता? तेरी इतनी जुरत खलीफा से ऐसे बात करे? कहा आप हमारे वली है थे फैसला कीजिए। मौला ने कहा नहीं मैं फैसला नहीं करूंगा। कहा अब हम पे हर वार है आपको फैसला करना होगा। इमाम ने कहा सुन ये जो कह रहा है वो सही कह रहा। अब मजमे की तवज्जो हो, मैं जिस जुमले को पेश करना चाह रहा हूं। तो जाने की रामी इसने पूरा कोशिश करना, एक मंसूबा बनाना शुरू किया मामून ने कि किसी तरीके से इमाम को माजल्ला नीचा दिखा सके, इमाम की कोई तोहिन कर सके। लेकिन कुदरत को जिद है कि हक झुकने ना पाए, सच्चाई मिटने ना पाए। अब इसने अपने तौर पे मंसूबा बनाया, कहा क्या किया जाए? इसने कहा इमाम का एक मनाजरा रखवाते हैं क्योंकि हर जगह अहले बैत के इल्म का चर्चा था, एक मनाजरा रखवाया जाए। इसने मंसूबा बनाना शुरू किया, कहा जितने भी अदियाने आलम हैं उनके जो सबसे बड़े उलमा हैं उन सबको मेरी तरफ से दावत दो। कहा यहूदियों के सबसे बड़े जो चीफ रैबाय कहलाता है, जो उनका रासुल जालूत है, उसे बुला लिया जाए। ईसाइयों का
उस कुफ आजम जिसे आर्ट बिशप या पोप कहा जाता है उसे बुला लिया जाए, हिंदुओं के सबसे बड़े साधु को, सबको जितने अदियान हैं, साबई सितारा परस्त थे आ जरतुश्त जो आग की परस्तिश करने वाले, सबके बड़े बड़े उलमा को बुला लिया, दावती का फलां तारीख में सब पहुंच जाए, का अकेले मत आए, सबसे कहो अपने साथ पूरा पूरा लश्कर लेके आए, किताबें लेके आए। जब सब पहुंच गए ना तो बहुत खुश हुआ, देखने के बाद बहुत खुश हुआ, कहा आज हमारे वली अहद का मनाजरा होगा। इमाम के लिए खुश नहीं था, कहा इतने लोग आ गए। इसने एक अपने खादिम को बुलाया, कहा जाओ जाके हमारे वली अहद को बुला लाओ। वो जो वली अहद को बुलाने गया ना खादिम, वो तकिये में था, वो शिया था। वो गया इमाम की बारगाह में, कहा मौला आपको मामून ने दरबार में बुलाया। इमाम ने कहा बुलाया मुझे है, घबराया हुआ तू है? कहा नहीं मौला, वहां पे दरबार में बहुत बड़े बड़े अदियाने आलम के उलमा जमा है, वो सब आपसे सवालात करने आए हैं, मनाजरा करने आए हैं। तो इमाम ने फौरन कहा, क्या तुझे अपने इमाम के इल्म पे शक है? भाई तवज्जो से सुनिएगा, मेरा गला साथ नहीं दे रहा है। तो फौरन कहा इमाम ने, कहा तुझे अपने इमाम के इल्म पे शक है? कहा नहीं मौला, आपके इल्म पे शक नहीं है, लेकिन ये जो मनाजरा करने वाले होते हैं ना, ये घुमा फिरा के बात को ऐसे पेश करते हैं कि सवाल कुछ करते हैं, जवाब कुछ होता है। इमाम ने कहा सुन, जब मैं हर आलिम को उसी की जबान में, उसी की किताब से, उसी की रफ्तार से जवाब दूंगा, तो चेहरा मेरा नहीं मामून का देखने वाला होगा। तवज्जो है ना जी। तो इमाम ने कहा कि चेहरा मामून का देखने वाला होगा। अब अजीब और गरीब एक कैफियत है, इमाम ने कहा देख मैं ये जानना चाहता हूं और जानता हूं कि मेरे शिया समझते हैं कि हमारे दुश्मन हमारे खिलाफ कैसे मंसूबे बनाते हैं। तू इराक का रहने वाला है, तुझे समझ में आ रहा है कि मामून ने क्यों ये मनाजरा रखा है? कमौला अगर जसारत ना हो, गुस्साखी ना हो तो मैं अर्ज कर दूं। इमाम ने कहा तू जानता नहीं हमें चापलूसी सुनना पसंद नहीं, पता नहीं बात पहुंचा पा रहा हूं या नहीं। इमाम ने कहा मुझे चापलूसी सुनना पसंद नहीं है, जो तू समझता है वही कह, वो दरबारी लोग हैं जो चापलूसी सुनते हैं। कहा कि नहीं मौला, ये आपकी तौहीन करना चाहता है, ये आपको नीचा दिखाना चाहता है। इमाम ने कहा हां, मैं बस यही चाहता हूं कि मेरे शिया समझते रहें कि ये हमारे मुतालिक क्या नियतें रखते हैं। अब एक मरतबा इमाम चले, मैं अपने अंदाज से पेश कर रहा हूं, अज़ीज़ाने किरामी, मैं पूरा खून जिगर लगा के इमाम की आमद को पेश करना चाहता हूं। इमाम कैसे आए होंगे, मेरा दिल कहता है जब इमाम चले होंगे तो आसमान सर पे साया कर रहा होगा, जमीन कदमों के बोसे दे रही होगी, चारों तरफ से पर्दे उठ के इमाम के सर पे साया कर रहे होंगे, लबैक की सदाएं आ रही होंगी, मिंबर दावत दे रहा होगा, ए वारिस मिंबर सलूनी। एक मर्तबा इमाम दाखिल हुए, मामून फौरन अपने तख्त पे खड़ा हो गया, का फरजंदे रसूल आइए तख्त पे बैठ जाइए। इमाम ने कहा खबरदार, तेरे तख्त से जुल्म की बू आती है, हमारे लिए मिंबर लगवा दे। एक मर्तबा मिंबर को इमाम के सामने रख दिया गया, इमाम फौरन मिंबर पे गए, सारे मजमे को देखा और मामून ने कहा का फरजंदे रसूल ये सब लोग आपसे कुछ सवालात करने के लिए हाजिर हुए हैं, ये नहीं कहा मैंने मनाजरे की दावत दी है। इमाम भी मुस्कुराने लगे, कहा ठीक है आप सब लोग एक एक सवाल कीजिएगा, अगर आप दावत दें तो मैं पहले सवाल करता हूं, चाहे तो आप पहले सवाल कर लें। देखिए इमाम को अपने इल्म पे इतना यकीन होता है, इमाम मासूम को अपने इल्म लदुन्नी पे इतना यकीन होता, चाहो तो तुम पहले सवाल कर लो, चाहो तो मैं पहले सवाल कर लो। तो अब वो सब घबराने लगे, कहा इतना यकीन है इन्हें? अब वो सब के सब मजमा अपना अपना एक टोलियां बना के खड़े हुए थे, ग्रोह खड़े हुए थे, ये सारे यहूदी खड़े हैं, सारे ईसाई खड़े, मुख्तलिफ ग्रोह खड़े थे। एक मरतबा इमाम मुखातब हुए, इमाम ने कहा क्या क्या हाल है आप लोगों का, आप लोग पहले सवाल करेंगे मैं सवाल करूं? कहा नहीं, आप जिस ग्रोह से जिस दीन से चाहे पहले सवाल कर लीजिए। तो इमाम ने कहा मेरा पहला सवाल ईसाइयों से है। क्यों? ईसाई जनाबे ईसा को अल्लाह का बेटा मानते हैं, जहन में है ना, वो कहते हैं ईसा इब्नुल्लाह है, अल्लाह के बेटे हैं, इब्नुल्लाह। तो वो जहमज में की
اب ایک مرتبہ امام نے مخاطبوں کے عیسائیوں سے کہا کہا کہ آپ لوگ حضرت عیسیٰ کو ابن اللہ مانتے ہیں اور ہم عبداللہ مانتے ہیں. عبداللہ یعنی اللہ کا بندہ, اللہ کا نبی اور بندہ. کہا ہم میں حضرت عیسیٰ کو مانتا ہوں. حضرت عیسیٰ نبی تھے, معصوم تھے, ان کا بہت مقام تھا, علم بہت زیادہ تھا, لیکن حضرت عیسیٰ نماز روزے کے چور تھے. جیسے آپ خاموش ہو گئے نا, وہ سارا دربار خاموش ہو گیا کہ یہ مولا کیا کہہ رہے ہیں, حضرت عیسیٰ سے متعلق کہہ رہے ہیں. تو وہ جو آرچ بشپ تھا نا عیسائی سب سے بڑا, اس کو فی اعظم, وہ چلانے لگا کہ کس نے کہا آپ مسلمانوں کے عالم ہیں, آپ کو کسی نے نہیں بتایا, جناب عیسیٰ کے لیے پوری زندگی کسی نے رات میں بستر نہیں بچھایا, نہیں پہنچ سکے, رات میں کسی نے بستر نہیں بچھایا, دن میں کسی نے دسترخوان نہیں بچھایا, پوری زندگی دن میں روزے سے ہوتے تھے, رات میں پوری رات تہجد پڑھتے رہتے تھے, پہنچ گئے. امام نے اس کی زبان سے اقرار کرایا. تو امام نے کہا اچھا تو مانتا ہے نا پوری رات نماز میں رہتے تھے پورے دن روزے سے. یہ تو سارے عیسائی مانتے ہیں, سارے عیسائی مانتے ہیں جناب عیسیٰ پوری زندگی رات میں تہجد پڑھتے رہے دن میں روزہ رکھتے رہے. تو امام نے کہا یہ نماز روزہ کیا ہے؟ کہ نماز روزہ عبادت ہے. امام نے کہا اچھا جو عبادت کرتا ہے وہ عبد ہوتا ہے, ابن نہیں. بس میں جس محبت سے سن رہے ہیں آپ حضرات اور جہاں تک میں مجمع دیکھ رہا ہوں, عزیزانِ کرام جملے پہ غور کیجئے گا. تو فرمایا مولا نے کہا کہ جو عبادت کرتا ہے وہ عبد ہوتا ہے ابن نہیں, وہ بندہ ہوتا ہے بیٹا نہیں. امام نے کہا میں نے سوال پوچھ لیا, اب تیرا سوال. تو امام نے کہا تمہارا سوال کیا؟ کہا اس نے سوال لاکھ چھوڑا ہی کہاں. ہمارے دین کی بنیاد ہی جناب عیسیٰ کے ابن اللہ ہونے پہ ہے. جب اس نے بنیاد کو ختم کر دیا اب سوال کیا کرو. اسے امام وقت کہا جاتا ہے. امام نے کہا تیرا سوال کا نہیں, میرا کوئی سوال نہیں ہے, کسی اور سے سوال کر لیجیے. امام نے کہا میرا دوسرا سوال یہودیوں سے ہے. اب یہودی جو راسل جالوت تھا, جو ان کا چیف ریبائی تھا, وہ گھبرانے لگا. امام نے کہا اس سے پہلے کہ میں کوئی سوال کروں ذرا مجمع کو بتا دے میری عبرانی زبان کیسی ہے. کیوں امام ان سے ان کی زبان میں بات کر رہے تھے. امام نے کہا ذرا مجمع کو بتا, ذرا توریت کو کھول میں تلاوت کرتا ہوں, ذرا مجمع کو بتا دے میری تلاوت درست ہے یا نہیں. تو وہ ذرا دور کھڑا تھا, اس نے توریت کو کھولا. امام نے کہا دائیں صفحے سے جو پہلی آیت ہے وہ یہ ہے. امام نے تلاوت شروع کی. امام نے کہا ذرا بائیں صفحے کی دیکھ, وسط سے تلاوت کرتا ہوں. امام نے تلاوت کی, اس نے فوراً کتاب کو بند کر کے امام کو مخاطب ہو کے کہا کہا مولا اے فرزند رسول اے علی بن موسیٰ رضا, مجھے یہ بتائیے آپ وہاں منبر پہ بیٹھے ہیں میں یہاں کھڑا ہوں, یہ آپ کو پتا کیسے چلا میں نے کون سا صفحہ کھولا؟ یہ آپ کو پتا کیسے چلا میں نے صفحہ کون سا کھولا؟ امام نے کہا اگر دیکھ کے بتاؤں تو میں حجت خدا ہی نہیں. کہا ذرا مجمع کو بتا میری تلاوت درست ہے. تو اس نے فوراً کہا کہ ان کی توریت کی تلاوت میرے سے بہتر ہے, یہ توریت کو مجھ سے بہتر جانتے ہیں. امام نے کہا ذرا آپ کھول. عزیزانِ گرامی اس کتاب کا ترجمہ میں نے انگریزی میں کیا, کتاب التوحید شیخ صدوق کی کتاب ہے, 1000 سال پہلے شیخ صدوق نے لکھی ہے اور یہ سارے آئمہ کے خطبے جمع کیے ہیں. جب میں اس کے انگریزی میں ترجمہ کر رہا تھا نا اور میں اس باب پہ پہنچا کہ امام ان کی کتاب سے حوالہ دے رہے ہیں تو میں بہت پریشان ہو رہا تھا, کیونکہ توریت زبور انجیل یہ تینوں تحریف کر دی گئی ہیں, تبدیل کر دی گئی ہیں, ان میں الٹریشن ہو گئی ہے. تو میرے ذہن میں بار بار سوال آ رہا تھا کہ امام نے 1250 سال پہلے حوالہ دیا, یہ موجودہ توریت میں ہے بھی یا نہیں؟ پہنچ رہے ہیں بھائی؟ بہت پیارا نظر سن رہے ہیں, مجمع پہنچ رہا ہے.
अज़ीज़ाने गिरामी, रात बहुत ताखीर हो चुकी थी जब मैं तर्जुमा कर रहा था, घबराहट के अंदर मैंने फौरन किताब को रखा, अरबी की इबारत थी क्योंकि इमाम ने जो शेख सदूक ने लिखी वहां पे इबारत अरबी की लिखी थी। गेटवे टू बाइबल में मैंने फौरन जाके तौरे ज़बूर इंजील को खोला, इमाम की इबारत को लिखा, कई जबानों में तर्जमा मौजूद है, तो वो इबारत जो इमाम ने पेश की थी आज भी मौजूद है। हम ऐसे इमाम की इमामत के कायल हैं जिनकी इमामत की निगाह 1200 साल सफर करके देख के बता देती है, जब तौरात में तहरीफ होगी कौन सी आयत निकाल दी जाएगी, कौन सी बाकी रहेगी। और फरमा रहे जाने की रामी, सोचिए इमाम कौन है, इमाम की अजमतें क्या है, मासूम कौन होते हैं। अजान की रामी, अब इमाम अलैहिस्सलाम ने हवाला दिया हबकूक, कहा कि जरा तौरात को खोल और ये सूरा है हबकूक, इसकी आयत नंबर 17 से सुनना शुरू कर। मैं सुनाना शुरू करता हूं और यहां पे सुनाने में ज्यादा लुत्फ महसूस हो रहा है क्योंकि इमाम के अल्फाज को दोहरा आ रहा हूं। तो अज़ीज़ाने गिरामी, इमाम ने कहा जरा सुन, मैं तुझे बताता हूं, ये हबकूक है, सुनना शुरू कर। क्या वतदला, एक इमाम ने उसको सवाल किया, इमाम ने कहा ये बता, तुम जनाबे मूसा तक सारे अंबिया के नबूवत को मानते हो, ये बाद वाले अंबिया के नबूवत को क्यों नहीं मानते। तो उसने जवाब दिया, कहा कि क्योंकि बाद वाले अंबिया ने वैसे मोजज़ात नहीं दिखाए जैसे जनाबे मूसा ने दिखाए। आज अगर मैं थोड़ा सा वक्त ज्यादा लूंगा तो साथ चलेंगे। तो कहा जैसे बाद वाले अंबिया है ना, उन्होंने वैसे मौजज़ात नहीं दिखाए जैसे जनाबे मूसा ने। इमाम ने कहा देख, जनाबे मूसा के दो मौजज़ात थे, एक उनका यदे बैजा था, जेब में हाथ डालते थे सीने में और जब बाहर निकालते थे उससे नूर निकलता था, दूसरा उनका असा था, जब जमीन पे फेंकते थे तो अजदहा में तब्दील हो जाता था, यही है ना दो मौजज़ात। कहा तो इमाम ने फौरन कहा, इमाम ने कहा बाद वाले अंबिया ने तो इससे बड़े मौजज़ात दिखाए, जनाबे ईसा ने मुर्दों को जिंदा कर दिया, जनाबे खत्मी मर्तबत ने चांद के दो टुकड़े कर दिए, और कितने मौजज़ात दिखाए। क्या नहीं, लेकिन ये जो बाद वाले अंबिया के मौजज़ात है ना, ये हमने खुद नहीं देखे, ये उनके मानने वालों ने हमें बताए। तो इमाम ने फौरन पलट के कहा अच्छा तो हजरत मूसा के मौजज़ात तूने खुद देखे। क्या नहीं, खुद तो नहीं देखे, मुस्तनद किताबों में आए। इमाम ने कहा और अगर वही कोई मुस्तनद किताब का हवाला दे, तू बता तेरे नजदीक मुस्तनद किताब कौन सी है, अगर मैं उसी किताब से बाद वाले अंबिया का हवाला ना दूं। कभी देखो हमारे नजदीक जो सबसे मुस्तनद किताब है ना वो है तौरात, अगर आप वहां से दिखाएंगे तो मानूंगा। इमाम ने कहा जरा तौरात सूरा है हबकूक, अब मैं कह रहा हूं क्योंकि तौरात बहरहाल किताब थी, इन्होंने तब्दील कर दी, तहरीफ हो गई है, आज पढ़ने लायक नहीं रही है तौरात और ज़बूर इंजील, क्योंकि इन्होंने इतनी ज्यादा तहरीफ कर दी है उसमें, माज़ल्ला क्या कुछ पेश कर रखा है। तो अब इमाम ने कहा जरा ये खोल और मैं पढ़ना शुरू करता हूं। तो इमाम ने तिलावत शुरू की, वतजल्ला रब्बुका अला तूर सीना, और अंग्रेजी तर्जुमा था कि ऑन माउंट सीनाई, तूर सीना पे आपके रब ने अपनी वही को नाजिल किया। का ये बता तूरे सीना पे किस पे वही नाजिल हुई, का सब जानते हैं हजरत मूसा पे। का इमाम ने अगली आयत में देख, वाला जबल सईर, और आपके रब ने बाद वाले मरहले में जबल सईर पे वही भेजनी है। का ये तुम्हारी तौरात है, जबल सईर कहां है, कहां जानता तो हूं लेकिन हम नबी नहीं जानते किस पे वही नाजिल हुई है। इमाम ने फौरन ईसाइयों का रुख किया, क्या क्या तुम नहीं ये अकीदा रखते कि जनाबे ईसा पे जबल सईर पे वही नाजिल हुई थी, ऑन माउंट सायर, अंग्रेजी में तर्जुमा माउंट सायर का जबल सईर पे, का जी हां हमारा यही अकीदा है। इमाम ने कहा अब सुन, उसी सूरा के अंदर 19वीं आयत है हबकूक के अंदर, का तुम्हारी किताब में लिखा वाला जबल फारान, जबल फारान पे अंग्रेजी तर्जुमा था माउंट फेरन, तवज्जो कीजिएगा सारे मजमे की तवज्जो है ना मेरे साथ, का ऑन माउंट फेरन
कब? जबले फारान के ऊपर। कब? पूरी दुनिया में सिर्फ मक्के के पहाड़ी सिलसिलों का नाम जबले फारान है। जबले फारान में गार है जिसका नाम है गारे हिरा। कायनात में सिर्फ एक मोहम्मद मुस्तफा है जिन्होंने ये दावा किया कि मुझ पे जबल फारान पे गारे हिरा में वही नाज़िल है। एक जबल फारान है जिस पे वही नाजिल हुई गारे हिरा में खत्मी मर्तबत पे। रौज़ा-ए-जाने की रामी भी इमाम ने पेश किया, उसने फौरन एक सवाल किया, कहा ये सारे हवाले आपको कैसे मालूम है? किताब हमारी है, जबान हमारी है, दीन हमारा, ये आपको हवाले कैसे मालूम है? इमाम ने कहा जरा आगे जाके देख, वहां लिखा जैसे जनाबे मूसा के 12 औसिया थे उस आखिरी नबी के भी 12 वसी होंगे। कहा 12 वसी होंगे? कहा लिखा, ये आपको कैसे पता? इमाम ने कहा जिस मोजजे को कहेगा वो मोजजा मैं दिखाऊंगा, क्योंकि उन 12 में से 8वां मैं हूं। इमाम ने फरमाया, इमाम ने कहा अज़ीज़ाने किरामी, इमाम ने फरमाया कहा कि उन 12 में से 8वां मैं हूं। कहा जो मोजज़ा कहेगा मैं तुझे दिखाऊंगा। एक मरतबा वो सारे यहूदी कहने लगे अगर रूए जमीन पे कोई हुज्जत खुदा है तो वो ये है। बस यहां तक जैसी बात पहुंची ना तो मामून कहने लगा बहुत हो चुका, हमारे वली है से बहुत ज्यादा सवाल किए जा रहे, मैं बर्दाश्त नहीं कर रहा, मैं जा रहा हूं। जैसी तख्त से उतरा इमाम ने मुस्कुरा के अपने शियों को देखा। इमाम ने कहा मैंने कहा था ना चेहरा मेरा नहीं इसका देखने वाला होगा। तो अब अज़ीज़ाने किरामी इमाम ने एक एक करके फिर साबेई जितने भी सितारा परस थे, ज़रतुश्त थे, हिंदू मकतब के थे, जितने अदियाने आलम थे, फिर जितने मजाहिब थे, इमाम ने सबको जवाब दिया। मुफस्सल इमाम का मनादरा है, कभी देखिएगा अज़ीज़ाने किरामी ये उलूम आले मोहम्मद है, ये इल्मे लदुन्नी है इमाम मासूम का। कि इमाम अलैहिस्सलाम ने इतनी दलीलें पेश की हैं। अज़ीज़ाने किरामी जब तक उलूम आले मोहम्मद ना हो ये दीन आगे नहीं बढ़ सकता, दीन बाकी है तो आले मोहम्मद की वजह से। अज़ीज़ाने किरामी बड़ी बड़ी हस्तियां हैं तारीख के अंदर, और मैं कभी इंशाल्लाह वक्त रहा तो तफसील से आज एक सीने में वो ताकत नहीं महसूस हो रही है जिसमें से पेश करना चाह रहा हूं। अज़ीज़ाने गिरामी हमारे आइम्मा अलैहिस्सलाम ने बे इंतहा जहमतें करने के बाद दीन पहुंचाया, मक्तब पहुंचाया। 8वें इमाम बैठे हुए थे, हमारे उलमा कहते हैं कि हमारी मुस्तनद तरीन रिवायात में से है, कामिल ज़ियारात में है और बहुत सी किताबों में, मैंने अलवकाय वल हवादिस में देखी, मरहूम मलबूबी ने वहां पर इसको दर्ज किया कि इमाम रजा के पास कुछ उनके असहाब आए और नाम है रैयान इब्ने शबीब, दोनों बाप बेटा बहुत ही इमाम के चाहने वालों में, रैयान इब्ने शबीब। तवज्जो मजमे की मेरे साथ, रैयान आए, खुद कहते हैं कि मैंने मौला को देखा और मौला को देखा कि इस ज़ारो कतार अंदाज से आंसू बहा रहे हैं कि पूरी रीशे मुबारक तर है, चेहरा आंसू से भरा हुआ। तो फौरन मैंने सवाल किया माँ युबकी का यबना रसूलुल्लाह, फरजंद रसूल किस चीज ने आपको इतना रुला दिया? कहा यबन शबीब है, शबीब के बेटे, तुम्हें नहीं पता मुहर्रम शुरू हो गया, मुहर्रम शुरू हो गया। कहा मौला हुकूमत की तरफ से कोई अहतमाम नहीं होता, तकये का दौर है। बस वैसा मेरे साथ तवज्जो रखेंगे। अब एक मरतबा इमाम ने मसाइब बयान करना शुरू किए सैयद शहदा के, मैं वो पूरी रिवायत नहीं पढ़ूंगा वक्त नहीं, मैं आज कोशिश करूंगा कि मसाइब सख्त जुमले ना पेश करूं, लेकिन सुनेंगे। अज़ीज़ाने गिरामी ये जुमले बड़े सख्त जुमले हैं इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के। इमाम ने रोते हुए कहा यबन शबीब, ए शबीब के बेटे, हमारे जद्द बुजुर्गवार सैयद शहदा को इस तरह से ज़िबह किया गया है कल कब्श, जैसे एक गुस्फन को ज़िबह किया जाता। और मैंने कहा ना ये मुस्तनद तरीन रिवायात में है, मुस्तनद तरीन रिवायात में। उलमा ने बड़ी बहस की है कि इमाम ने ये अल्फाज इस्तेमाल क्यों किए हैं कि जैसे एक गुस्फन को ज़िबह किया जाता है, जैसे एक भेड़ को ज़िबह कर दिया जाता है, क्यों इमाम ने कहा?
कोई वजह शबाहत होती है ना, जैसे कहा असदुल्लाह अली अल्लाह के शेर हैं, तो शुजात है, तशबीह शुजात से है। जरा गौर से सुनिएगा, मुसाइब इसमें बड़े सख्त हैं। कौर उनके साथ उनके असहाब थे, उनके बेटे थे, भाई थे, सबको ज़बह कर दिया गया, भूखा प्यासा मार दिया गया। कहा किसी को भी तारीख में इतनी मजलूमियत से नहीं मारा गया जिस मजलूमियत से हुसैन इब्ने अली को। और फिर एक जुमला कहा, यबन शबीब इन कुंता बाकियन अला शैइन फबकी लिल हुसैना, ए शबीब के बेटे अगर कभी भी रोना आ रहा हो तो हमारे जद्दे बुजुर्गवार को रोना, का फिर हुसैन को रोना। अगर कभी भी रोना आ रहा हो, किसी वजह से परेशान हो, तो कहा हमेशा हुसैन इब्ने अली को याद करना। कहा क्यों इमाम ने ये क्यों कहा, जैसे एक भेड़ को ज़िबह किया जाता है। मैं अब आपसे तीन सवाल करूंगा। जब किसी भेड़ को ज़िबह करने लगते हैं ना गोसफंद को, तो हमेशा उसे पहले पानी पिलाया जाता है, लेकिन सैयदुल शहदा को तो बगैर पानी पिलाए ज़िबह किया गया, अगर जुमला पहुंच रहा हो। अजर हुक्म अल्लाह। दूसरे, खंजर हमेशा तेज किया जाता है, गोसफंद को ज़िबह करने से पहले खंजर तेज कर लिया जाता है। आया खंजर तेज किया गया था? नहीं, तो फिर क्यों इमाम ने कहा गोसफंद को जैसे ज़िबह किया जाता है। आप देखते हैं कि जब एक भेड़ को ज़िबह करने लगे ना, तो दूसरी भेड़ों से छुपा दिया जाता, सैयदुल शहदा को छुपा के ज़िबह नहीं किया गया। मौला फिर क्यों आपने कहा, रिवायत के अल्फाज़ उलमा कहते हैं क्यों, इसलिए क्योंकि जब एक गोसफंद को ज़िबह कर रहे होते ना, तो कोई रोकने वाला नहीं होता। अल्लाह अकबर, कोई रोकने वाला नहीं होता, कोई एतराज करने वाला नहीं होता, मत मारना ये भेड़ है। का जिस तरह से भेड़ को ज़िबह कर लिया जाता, कोई एतराज करने वाला नहीं होता। का एक बहन खड़ी देख रही थी और बार बार एक जुमला दोहराती थी, अमाफीकुम मुस्लिम, क्या तुम में कोई मुसलमान नहीं है? आज जुमले में पेश करना चाह रहा हूं, सैयदुल शहदा की शहादत के चंद जुमले पेश करूंगा। मैंने पहले दिन वादा किया था कि कुछ विदाइयां हैं सैयदुल शहदा की। एक अलविदाई है जनाब ज़ैनब कुबरा से। बड़े बड़े उलमा ने कहा, अतुल्ला मरशी कहते हैं, जब मैं मर जाऊं ना, तो मेरी कब्र के ऊपर इमाम हुसैन की अपनी बहन ज़ैनब से विदाई के मसायब पढ़ना। का ये वो मसायब है जिसपे मलायका रोते हैं। कैसे विदा हुए? अल्लामा मोहम्मद बाकिर मजलिसी को किसी ने ख्वाब में देखा कि मिंबर पे इमाम हुसैन के हरम में मजलिस पढ़ रहे हैं, 800 फुकहा बैठे, कि अचानक कोई हरम के अंदर से आता, कहता है मोहम्मद बाकिर मजलिसी, मैं आया नहीं हूं, मुझे भेजा गया है, मैं मुवक्किल हूं, जनाब सैयदा ने कहा है, मोहम्मद बाकिर मजलिसी से कहो मुझे मेरे बेटे के मेरी बेटी से विदाई के मसायब सुना दे। कैसे हुसैन ने विदा किया था ज़ैनब से, पेश करूं आपके सामने असरत जो जुमले पेश करूंगा। आए जनाब सैयद शहदा पहले उस खेमे में जहां इमाम सज्जाद एक चटाई पे लेटे थे। जब इमाम सज्जाद ने देखा ना, तो कहा बाबा ऐना ऐना अम्मी अल अब्बास, मेरे चचा अब्बास कहां? तो फौरन कहा कद तो बेहा, आए फिर बहन से विदा किया। कैसे विदा किया? फौरन पहले कहा, कहा बहन मैंने सकीना को आपको सौंपा, मैंने रुकैया को आपको सौंपा। एक एक बीबी का हाथ देते जाते थे, फिर कहा मैंने सज्जाद को आपको सौंपा। बस भाई मुहाफिज इमामत है ना जनाब ज़ैनब कुबरा। तो एक लहजा आया कि एक मरतबा जनाब सैयदुल शहदा ने कहा मुझे मेरा पुराना लिबास ला दो। अपने लिबास पे उस पुराने लिबास को पहना और चलने लगे। खेमे से बाहर निकलना चाहते थे, रिवायत के अल्फाज हैं, ज्यादा दूर नहीं गए थे। जनाब ज़ैनब ने कहा महलन महलन यबना, ए ज़हरा के बेटे तो मेरे भैया आहिस्सा, अभी फौरन बाहर ना जाना। जनाब ज़ैनब ने रोक लिया, आगे बढ़े जनाब ज़ैनब कुबरा और कहा भैया अम्मा ने वसीयत की थी ज़ैनब जब आखिरी मरतबा हुसैन से मिलना तो मेरी तरफ से गले का बोसा दे देना। भैया जरा अपना गला चाक करना। जनाब सैयद शहदा ने गले को खोला, बीबी ने गले का बोसा दिया। कहा बहन जरा अपनी कलाइयों से चादर हटाना। बीबी ने चादर को हटाया, मौला ने कलाइयों को चूमा। कहा भैया क्या बात है? कहा बाबा ने वसीयत की थी हुसैन जब आखिरी मर्तबा ज़ैनब से मिलना मेरी तरफ से कलाइयों के बोसे दे देना, इन कलाइयों में रस्सियों ने बंधना।
अदरकुम अल्लाह। बस भाई जनाबे ज़ैनब कुबरा विदा कर रही है, मैं वो पेश करना चाहता हूँ जुमले जो शहादत के जुमले बड़े सख्त जुमले हैं जिसे मना किया जाता है। अज़ीज़ाने गिरामी, जनाबे सैयद शहदा मैदान में उतरे और जंग शुरू की, आदम से लेके खातम तक सारे अंबिया की अरवाह मौजूद थी ना जो देख रही थी। रिवायत के अल्फाज है, जब पहली ज़रबत चली थी ना जनाबे आदम ने रुख मोड़ लिया था, कहा था या रसूल अल्लाह मुझे माफ कर दीजिए, इससे आगे मैं देख नहीं पाऊंगा। रिवायत के अल्फाज है, आगे जब दूसरी ज़रबत चली जनाबे नूह ने रुख मोड़ लिया, कहा या रसूल अल्लाह मुझे माफ कर दीजिएगा, इससे आगे मैं देख नहीं पाऊंगा। जब तीसरी ज़रबत चली जनाबे इब्राहिम ने कहा या रसूल अल्लाह मैं जब इस्माइल को ज़िबह करने लगा था मैंने आंखों पे पट्टी बांध ली थी, मैं हुसैन को ज़िबह होते नहीं देख सकता। ज़रबतें चलती रही, अंबिया रुख मोड़ते रहे, एक ऐसा वक्त आया खुद रसूल खुदा ने कहा या अली अब आप जाने और जहरा जाने। एक ऐसा वक्त आया जनाब अमीर ने कहा जहरा अब आप जाने और हुसैन जाने, इससे आगे मैं भी नहीं देख सकता। मेरे जब देखिएगा आखिरी जुमले पढ़ रहा हूं, लेकिन जनाबे सैयदा आगे बढ़ी, अपने बुरके का दामन फैलाया, सैयद शहदा के सर के नीचे रखा, हाथों को गर्दन पे रखा, का परवरदिगारा तू गवाह रहना मैंने रुख नहीं मोड़ा, परवरदिगारा मैंने रुख नहीं मोड़ा। ज़रबतें चल रही थी, बीबी के हाथ थे। बस मैं आखिरी जुमले पेश कर रहा हूं, मैंने तमाम कर दिया, मैंने तमाम कर दिया, मैंने आज मुख्तसर कर दिया, मैंने शहादत को नहीं पढ़ा है, आप बर्दाश्त नहीं ना कर पाते, मैंने तमाम कर दिया। बस भी एक बहन 70 कदम के फासले पे खड़ी देख रही थी, बार बार कहती थी वाह मोहम्मदा वाह अलिया। बस भाई मैंने तमाम कर दिया, एक मरतबा जनाबे ज़ैनब कुबरा एक लहजे को बयान करती है, बीबी फरमाती है कि जब मेरा भाई मैदान करबला में था आखिरी लहजात थे, मैं भाई को पहचान नहीं पा रही थी। कभी भी क्यों? का क्योंकि पूरे जिस्म पे इतने तीर थे, चेहरा लहूलुहान था। मैंने एक सवाल किया अंताखी क्या आप मेरे भाई हैं? क्या हुसैन ने कहा ज़ैनब इरजईल अल-फुसा इरजईल अल-खियाम खेमे में वापस चली दो। अला लानतुल्लाह अल-क़ौम अज़-ज़ालिमीन وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ। बस भी हाथों को बुलंद करें कि मैं आज दुआ करवा उनका वास्ता देके दुआ कराया करता हूं। परवरदिगारा बहुत से लोगों ने इल्तमास से दुआ की है, वास्ता उस लाशे का जिसके लिए इमाम जमाना ने कहा है सलाम हो मेरा मेरे जद हुसैन पे, सलाम हो उनके कटे हुए गले पे, सलाम हो उनकी टूटी हुई पसलियों पे, सलाम हो मेरे जद हुसैन पे। जब मेरी फुप्पी खड़ी देख रही थी, और जुमले क्या है मैं अरबी में पेश कर दूं, तर्जुमा नहीं करूंगा, मुझे कल कहा गया बहुत से लोग बहुत परेशान हो गए थे, मुझे माफ कर दें, जो मेरी माए बहनें बहुत ज्यादा बर्दाश्त नहीं कर सकी, जुमले पेश कर दूं अरबी में कहूंगा तर्जुमा नहीं करूंगा। इमाम जमाना कहते हैं सलाम हो मेरा मेरे जद हुसैन पे, व शिमरो जालिसुन अला सदरे, सलाम हो मेरे जद हुसैन पे उस लहजे में जब शिमर सीने पे सवार था, आखदुन बिलहियते रीशे मुबारक को पकड़ रखा था। अजरकुम अल्लाह, सहाबी रसूल है ना जो कहते हैं रसूल खुदा इमाम हुसैन के 4 मकामात के बहुत बोसे लेते थे, सुन रहे हैं? हाथों को बुलंद कीजिएगा, वास्ता दे रहा हूं। ये सहाबी रसूल बयान करते हैं, किससे कह रहे हैं? उबैदुल्लाह खबरदार छड़ी ना लगाना, है उबैदुल्लाह छड़ी ना लगाना, मैंने खुद रसूल खुदा को देखा हुसैन की पेशानी का बोसा देते, लबों का बोसा देते, गले का बोसा देते,
सीने का बोसा देते। पूछा क्यों? का इस पेशानी पे पत्थर ने लगना है, का लबों पे गाइया छड़ी ने चलना है, का गले पे का यहां खंजर ने चलना। का तीन मकाम समझ में आते हैं। पैंबर बार बार सीने पे क्यों बोसे देते थे इमाम हुसैन के? का यहां घोड़ों की टापों ने आना। बस भाई एक वास्ता देंगे, कहेंगे ए परवरदिगार तुझे वास्ता हुसैन की मजलूमियत का, इमाम जमाना का जहूर देखना नसीब फरमा। परवरदिगारा ये मोमिनीन बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं। मैं हमेशा कहा करता हूं ना कि आप तो सुनते हैं देखते तो नहीं है। परवरदिगारा परवरदिगारा वास्ता उन बहनों का जो मुसलसल भाई के साथ भाई के सर के साथ जा रही थी। मैं जुमला पेश करूं, रिवायत के अल्फाज हैं, एक मर्तबा भी जनाब ज़ैनब ने सर नहीं उठाया। पूछा क्या बात है बीबी? कहा कि हिजाब की वजह से मैं भाई के चेहरे को नहीं देखती। जब नेजा जमीन पे रखते हैं ना और दीवार से लगा होता मैं उस वक्त चेहरे को देखती हूं। कहा मैं सर नहीं उठाती। परवरदिगारा वास्ता उस बीबी की असीरी का, जितने मोमिनी नसीर है सबको रिहाई की खबर अनायत फरमा। परवरदिगारा जितने अफराद ने अल्तमास दुआ की सबकी दुआएं मुस्तजाब फरमा। बे औलादों को औलाद अनायत फरमा। मकरूजों के कर्जे अदा फरमा। परेशान हालों की परेशानियां दूर फरमा। हज और ज़ियारात की तमन्ना रखने वालों को हज और ज़ियारात नसीब फरमा। परवरदिगारा एक आखिरी वास्ता दूंगा, बहुत से अफराद ने अल्तमास दुआ की है। मैं हमेशा सवाल किया करता हूं, आपने कभी देखा कि किसी बीमार को बिस्तर से गिराया गया? शाम गरीबा में एक बीमार को बिस्तर से गिरा दिया गया। परवरदिगारा उस बीमार का वास्ता, बीमारों को शफाए कामिल अता करना। परवरदिगारा एक बच्ची के पांव के कांटों का वास्ता। परवरदिगारा हमारे मकामात मुकद्दसा की हिफाजत फरमा। नजफ व करबला की, सामर्रा की, काज़मैन की, बलद की, शाम के तमाम रोजों की हिफाजत फरमा। परवरदिगारा जन्नतुल बकी तामीर होता देखना नसीब फरमा। परवरदिगारा तुझे वास्ता है उस टूटी हुई कब्र का जिसको इमाम जमाना देख के बहुत रोते होंगे, जिस बीबी के सदके में पूरी दुनिया में चरागा है, उस बीबी की कब्र पे चराग जलाने की इजाजत नहीं है। परवरदिगारा उस बीबी की अजमतों का वास्ता, उसके उस हाथ का वास्ता जो पहलू पे रहा करता था। परवरदिगारा इमाम जमाना के जहूर को देखना नसीब फरमा। हमारी गुनहगार आंखों को इमाम जमाना की जियारत नसीब फरमा। जो हाथ बुलंद है किसी को रद्द ना फरमा। परवरदिगारा परवरदिगारा तुझे वास्ता अपने से तो जलाल का, तुझे वास्ता हुसैन इब्ने अली का, मोमिनीन की हिफाजत फरमा। दुश्मनान अहले बैत को नीस्त व नाबूद फरमा। आले यहूद को, आले सऊद को, दाइश को गारत फरमा। परवरदिगारा जहां जहां अज़ादारी हो रही है अज़ादारों की अज़ादारी की हिफाजत फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम बिहक मुहम्मद व आलिहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन अलमासूमीन। एक सूरह फातिहा हाज़रीन के मरहूमीन के लिए, खुसूसन सैयद ज़ीशान अकबर जाफरी के तमाम मरहूमीन के लिए और तमाम शहदा के लिए। अल फातिहा।